Welcome to my channel. This is Sam. I'm playing Elden Ring. Okay, so this is Shadow Mazula, if as you guys know. Yeah, I died so many times here. Don't even care about this because this is nothing. I just want to get to a saving point. That's it. I found a grace. Stone is new. I also went another way there. Kill me twice in a row. This guy is powerful, man. This guy is still powerful after me being at level 100, so over level 100. So this guy is really powerful. At least I can. Let's be. Try to get seen by this guy first. I will try to get him from behind if I can. This guy doesn't stop. The fuck was that? I was not even able to move. I think I have to run past this guy for now. This guy is killing me again and again, man. What is this guy? Who is this guy? What is this guy? And there is not one. I think there are more of these guys here. Oh, I came to the wrong side of the... I'm dead. Look at the fucking range on this guy. Soul is still running after me. And I'm gonna run again and again. What is the holy shit? This is a boss fight. Godskin, what the fuck? This fight is not going to be easy. We have to take them separately. Otherwise I'm dead. Did you guys see how powerful they are?
दो तीन अटैक से उतना डैमेज हुआ। आई न्यू इट, दिस गाइस आर सो वेरी पावरफुल। गॉड स्किन दो, आई फाउंड द बॉस, अ बॉस चैम्बर। आई वाज नॉट वेरी श्योर व्हाट टू डू। ओह शिट, आई मिस्ड माय पॉइंट देयर, बट देयर इज अ प्लेस। Can I need to try again. There are like no places on this side. Oh, I came to this place earlier. Oh, what? Everyone is powerful here, man. Every fucking asshole is powerful here. This guy doesn't even care that. Okay. So what I'm going to do is, I'm going to make this jump. Again I missed. I have to jump from there to here. साला ऊपर से फंस गया था ना, ये वाला जंप थोड़ा सा इस साइड से करता हूँ तो ठीक रहेगा। आई विल टेक दिस, this guy is here. I will just try to walk past him. There's a rune arc. इसका मतलब कितना राउंड मारता है, 6-7 राउंड मारता होगा अपना एग्नियर लेके। तो मतलब क्या था वो दूसरा बॉस मॉर्गोट ना, क्या नाम था उसका, तो बाप है ये मॉर्गोट का, तो माँ चोट देगा ये। जैसे ही घुमाता है मॉर्गोट, 3 बार घुमाती है तो 5-6 बार घुमाता है साला मादर जात के बच्चे। मैं तो गलती से घुस गया था बॉस फाइट में। घुमाते रहे, ओवर पावर्ड कैरेक्टर है वैंशू। अभी इतना तो पता चल गया कि यहाँ पे बॉस फाइट है, इधर नहीं जाना है। मैं इधर जाके घूम के आ गया। ये कौन सा अटैक था बे? इसको इधर लेके आता हूँ फिर। अरे मैं तो एक्सप्लोर करने आया हूँ इधर। Not really.
हो नहीं गया। चलो एटलीस्ट यहाँ पे ये तो दिख रहा है मेरे को, कुछ तो है यहाँ पे। डबल सोर्ड वाला बहुत ज़्यादा पावरफुल होगा भाई। 10 मिनट से मैं सिर्फ मर रहा हूँ, डाइंग एंड डाइंग एंड डाइंग अगेन एंड अगेन। इस बार मुझको जाना है उस साइड, मेरे को रास्ता मिल ही गया था। ग्रेस पॉइंट कब मिलेगा बे? कब मिलेगा ग्रेस पॉइंट? गिरते हुए भी डैमेज देता है। ओ उधर से जाने का रास्ता नहीं है। लाशों का ढेर, कौन किसका लाश है, किसका लाश है? पूरा ये भगा रहा है मेरे को ये। इसको मैं पहले भी नहीं मार पाया था, अब क्या मारूंगा। इसमें मैं लेके भी जीरो ही आया। तेरे हाथों तो नहीं मारूंगा। ओके सो आई फाउंड अनदर वे जस्ट आफ्टर डाइंग सेवरल टाइम्स। दिस पाथ इज easy to follow and very easy to get lost in, so we go and I found a grace point, that's it. So as soon as you reach the room entrance, I also got an ash here, this one Azula Beastman Ashish. Just in front of that guy there are two guys here. One guy is this one and one that guy. I never went this way. Now there is nothing here. Okay, so I will also show you guys the another point where it's easier to go for God's Kingdom from there. So you don't have to fight all these fucking assholes on the way. As you can see, these are like way too many assholes here, up here, starting from the dragon, the dogs, the this shield carrying men, and also this guy there. You have not seen me. That is something else. So you go run straight towards this way. Okay, nobody is following me. And you can find a grace point here. This is the closest grace point to Godskin Roof boss fight. I will rest here also. Okay man, so you go straight from here and there is the boss fight of Godskin Roof. Yeah, I have yet to find the map of this place because this place is huge man.
most of the places here are still in the sky, they're broken and everything. So next fight I'm going to do is like this boss fight here, right here. Yeah. And probably if I find any other boss roaming around in this place. And we also made a bond with, what was that place? Volcano Manor. So we'll go there too. I have been to this Divine Bridge only once and I did not explore much. That guy was extremely powerful outside. He was almost powerful like the other guy where we can see the beast, clergyman, all curled up and everything, who wants death fingers. So once I defeat this boss, I think I can go down this place, go down this way, or I have to find another way from this side. I will try not to disturb this guy. But I don't think we can go very far without defeating this guy. Oh, there is a way here, but it's quite far down. I don't think I will make the jump. I will die. I will definitely die. So I think killing this guy gives me some kind of key or something. Oh, this. So at least we got a medallion, man. Everywhere I go, the bosses or the mini bosses or the guards are like extremely powerful, and we got this one here. Slowly restores HP. When you face this kind of adversary, it doesn't matter. Good amount of damage. Holy shit, he can go through this. Again,
guy gave me a lot of trouble, man. Yeah, a lot of trouble. Still, I can't seem to find a way. That I can take from here. And do I have to jump? That elevator? No, I don't think so. I don't think so. There must be a way, or there is a way, so that I can make the lift come up. I think I have to do something before I can access this place. So many places I can see down there. Okay, let me try once, okay? Let's see what happens. To see that if the same thing can, no, it doesn't. So even if I jump down and try to glitch my death and go inside, I can't. Okay, we'll come back here later. So I got this Ash of War in this place, just beside the manor. There is this manor, Karia Manor. Oh, this is a rare flower. Went inside that Karia Manor, and that place is infested with fingers, if you know what I mean. Yeah, the fingers, baby, the fingers. That place is infested by fingers. I was not able to stand there for 1 minute because those fingers attacked me right and left. But I will still go inside and show you guys what it actually looks like. Look at it. So those are the fingers. So I can't use my horse inside this place. So we'll just run towards this area. The fuck, the fingers are right behind me. God. What the fuck? Inside the room? How is it even possible?
thing is possible here. That is a special something, I think. But to get it, थोड़े पापड़ बेलना पड़ेगा भाई, देखता हूँ कैसे पापड़। सोमवार स्मेलिंग स्टोन 3। साला अभी भी सोमवार स्मेलिंग स्टोन 3 ही दे रहा है। उस साइड जाता हूँ, मतलब कोशिश करता हूँ जाने का। What the fuck was that? Really? ये लोग सोमवर्स में थिंग स्टोन 2 देता है। ये हैंड्स हैंड्स आर नॉट दैट स्ट्रॉन्ग। Smithingstone 2 There are more hands here, so be careful guys. Try to go from this side. And I found more hands. What the fuck is this? I'm dead. पता नहीं क्या क्या डाल देता है यार इनको। कैसे मर गया मैं यहाँ पे? हैंड से थोड़ा संभाल के रहना पड़ेगा यार, और पूरा हील अप होने खो के रहना पड़ेगा। साला मेन कैरियर गेट में मैं वहाँ पे क्या अचार डालने के लिए खोला था, वो मुझे पता है घोड़ा लेके नहीं जा सकता, चल के जाएंगे। हैंड्स तो यहाँ पे चारों तरफ है भाई। सबसे खतरनाक बड़े हैंड्स ही है। सर मैंने बोला ना कुछ स्पेशल है यहाँ पे। सुनूंगा स्मेलिंग स्टोन 2 से कुछ अच्छा ये लोग दे नहीं पाया अभी तो। तुमको उंगली आके उंगलियों के ये दिखेंगे, उसके बाद ही आगे बढ़ना। ये देखो सारा छुपा हुआ रहता है हरामी का बिल्ला।
से जगह जगह के मारूंगा साले। साला मैं ये निकलस लिली लेने आया था। यहाँ मतलब फिंगर ही फिंगर है मैनचोद, देख रहे हैं यहाँ पे गॉड भरा है फिंगर है। फिंगर ही खत्म नहीं होगा भाई, फिंगर उंगली करने वाले कभी खत्म होते हैं? कभी सुना है उंगली करने वाले नहीं रहे? मिथ है वो, मिथ। सारा हीलिंग खत्म मेरा, अगर यहाँ पे कोई एक बड़ा और आ जाता है तो मेरा कहानी यहीं पे खत्म। स्मिथिंग स्टोन 3 साला लैंड के बाद औकात ही नहीं है इन लोगों स्मिथिंग स्टोन देने का। मैं आगे बढ़ता हूँ भाई, भाई एक मुझे मिल जाए ग्रेस, औकात दिखा दूं इन लोगों को मैं अपना। एक ग्रेस ही तो नहीं मिल रहा है ना वो चीज़।
यहाँ से कोई दरवाजा है। ग्रेस मिला, ग्रेस मिला भाई, ग्रेस मिला। बाप रे बाप, रेस्ट करता हूँ ग्रेस में। That was something. क्या है? स्मिथिंग स्टोन 4 देके रखा है ऐसे, मतलब दिखा रहा था कुछ है ही नहीं है। स्मिथिंग स्टोन 4 सच में कुछ नहीं है। क्या रही है मैंने भाई, उंगलियों के साथ साथ ये लोग भी हैं। मेरे को लगा था ये थोड़ा पावरफुल होगा। मैंने डुअल स्ट्राइक मारा। इधर कोई है? मुश्किल से मुझे वो जगह मिला। रामी का पिल्ला मेरे को अभी मेन गेट में जाना पड़ेगा ना, क्योंकि नीचे गिरा हुआ है। एक बार ऊपर भी चेक कर लेता हूँ। इधर तो कोई ना कोई है जिसके लिए ये फिंगर्स लोग इतना उछल रहा है। से मारे वो नहीं, ऊपर है, ऊपर है। एटलीस्ट वन हैंड काफी नहीं है इन लोगों के लिए। डबल हैंड विल कर रहा हूँ, विल्ड कर रहा हूँ मैं। कोना वोना में कुछ नहीं है ना, बस चलो अंदर।
देखते हैं क्या है अंदर। अच्छा लिफ्ट है, कुछ ऊपर ही लेके जाएगा। फाउंड अनदर ग्रेस। सर रेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे एक गोल्डन सीड भी है। बढ़िया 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 भाई। यहाँ पे उल्फ का साइज थोड़ा ज्यादा बढ़िया लगता है। कितने उल्फ हैं यहाँ? इधर मेरे को तो दो दिख रहे हैं। दो दिख रहे हैं लेकिन दो भाई तगड़े वाले थे। एक तो उसको मार दिया मैंने, दूसरा वाला भी तगड़ा ही दिख रहा है। आजा भाई। सुकैरिया मैनर के अंदर आओगे तो यहाँ पे गोल्डन सीड भी मिलेगा तुमको। सामने ही बॉस फाइट है, इसीलिए समनिंग पूल भी दिया हुआ है। कैसा बॉस फाइट है ये नहीं पता भाई, ये तो भाई खेलूंगा बॉस फाइट तब पता चलेगा ना। यहाँ पे और एक उल्फ है। ये राइंड क्रिस्टल बर्ड जो चीज दे रहा है गेम में, मतलब इस कैरियर में ना मिला मेरे को, पता नहीं क्या चीज है। इस साइड देखा नहीं, देखा ना, देख लेता हूँ इस साइड भी। आया हूँ तो भाई एक्सप्लोर सही से करना चाहिए। ऐसे नहीं है, देखिए यहाँ पे ट्रिनस मिकेलस लिली भी है। मिकेलस लिली एंड रेड एस्टेरिया लीफ और एक है, तीन चार चीज़ है, बहुत ज़्यादा रेयर है। ट्रिनस लिली सर, यहाँ ट्रिनस लिली, मिकेलस लिली, एस्टेरिया लीफ, ये लोग, ये फ्लावर्स, ये सब बहुत रेयर है। इसको मारना पड़ेगा। ये ले मैं आ गया, कितना अंदर आऊँ। और मुझे नहीं लगता उतना ज़्यादा ये हार्ड होने वाला है, मतलब ये जायंट उतना हार्ड नहीं है, शायद बॉस फाइट थोड़ा हार्ड हो। सबसे पहले यहाँ पे एक सीढ़ी है। कौन चीज का सीढ़ी? जंप भाई, सही तरह से जंप करोगे तो शायद इसको स्किप करने का सीढ़ी है ये, पता नहीं। देखता हूँ, मेरे से पार्कर नहीं होता है यार। पार्कर की वजह से मैं स्मिथिंग स्टोन 6 ढूंढने के लिए कहाँ चला गया था। जो स्मिथिंग स्टोन 6 मिलता है वॉल्केनो मैनर में, उसको मैं वॉल्केनो मैनर से होके क्या नाम हो जाएगा, इसको इग्नोर करने के लिए ये सीढ़ी दिया है। क्या है? राउंड टेबल। राउंड टेबल किसके लिए है भाई? और ये मेरे को राउंड टेबल में आने से रोक क्यों रहा था?
100% कुछ है इधर। मेरे को तो लग रहा है यही बॉस फाइट है। ना ना वो बॉस फाइट है। तब ये किसने दिया है इतना सारा चेयर? कोलैबोरेटी ट्राई करने में क्या जाता है ना, ट्राई करके देखता हूँ। हार्ड होगा तो होगा भाई, क्या कर सकते हैं। मैं रोक थोड़ी सकता हूँ। ये है ना बॉस फाइट, कि और भी बॉस फाइट है इधर। अरे ओ बॉस फाइट इधर नहीं है, बॉस फाइट यहाँ पे है। स्लैश ये था यहाँ पे बक्सा लग चुकी है। मेरे को लगा पावरफुल कोई होगा। तो इधर से जाना है आगे। थ्री सिस्टर्स, एक सिस्टर क्या टीवीएम मैंने रखा है यहाँ पे रूइंस में, तो वही सब रहती है। पानी नहीं है इसलिए टीवीएम मैंने का चिंता चला गया। चिलिंग मिस्ट, अरे ये क्या था, बहुत बड़ा सी। ओ ड्रैगन, ये मतलब अभी एक क्या बोलूंगा, ये कोई रूइंस है क्या, क्या है क्या ये? कौन सा ड्रैगन है ये? I have like a Glimstone Dragon Abdullah. मत ना मेरे भाई, मेरी बहन क्या थी, अभी समझ में क्या था। एक्सप्लोर करने आया हूँ यार, फाइट करने जब आऊँगा तो तेरी राइस राइस। उनका तो फिलहाल मुझे कोई नहीं दिख रहा, तो ये वाला ग्रेस पॉइंट एटलीस्ट कर लेता हूँ।
हम लोग यहाँ पे कहीं पर कभी भी वापस आ सकते हैं। मैं भाई मैप में घूमता रहता हूँ। वो हाँ, फैरम अजूला का बात कर रहा था मैं, कि मेरे से पार्कर हुआ नहीं बोल के मैं। ओ नहीं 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 यहाँ पे कुछ मिशन वगैरह है। तो वोल्कानो मैनर में मेरे से पार्कर नहीं हुआ ब्रिज में, उसके वजह से मेरे को जाना पड़ा फैरम अजूला फॉर द सोमबर स्मिथिंग स्टोन 6 एंड 7। मुझे नहीं लगता अभी इससे बात करना चाहिए। हाँ मेरे को मैप में आपको कुछ तो दिखाना है। आई वॉज लाइक शॉक्ड टू सी दैट। किधर था वो? इधर था ना, नीचे की तरफ। सॉसरथॉप्स, अरे सॉसरस सेलेन को दिखाना है। ये देखो यहाँ पे सॉसरस सेलेन विच वेन रुइंस में फंसी हुई है नीचे, जो दिखाया था मैंने वीडियो में। और इधर वे पॉइंट रुइंस सेलर में सॉसरस सेलेन है। कैसे दो सॉसरस सेलेन हो सकता है भाई? अभी फिजिकली दो जगह में कैसे हो सकता है? मैं जानता हूँ कि ट्रांसपोर्ट करता है, यहाँ पे फिंगर रीडर प्रोन भी है दो दो, लेकिन फिंगर रीडर प्रोन तो अलग अलग होता है, सॉसरस सेलन तो एक ही है ना, दो दो सॉसरस सेलन। ये मेरे को बहुत ये लगा, खटका मेरे को। तो यहाँ पे आके इससे बात करना शायद बाद में बात करना होता है, मैं पहले आ गया। नीचे जाता हूँ भाई, क्वेस्ट लाइन में गड़बड़ नहीं करना चाहिए, नहीं तो किसी कोई एक क्वेस्ट दूसरा क्वेस्ट के साथ मर्ज होके फिर कुछ खिचड़ी बन जाएगा, फिर कोई भी क्वेस्ट का ये नहीं होगा, रिजल्ट नहीं मिलेगा। सो दिस क्वेस्ट लाइंस, मेन क्वेस्ट लाइंस लाइक नॉट मेन क्वेस्ट लाइंस लाइक इम्पोर्टेंट क्वेस्ट लाइंस विल गिव यू ड्रैगन स्मिथिंग स्टोन, एंशियन ड्रैगन स्मिथिंग स्टोन विच यू विल नीड टू अपग्रेड योर सोर्ड। फॉर द 10th टाइम मेरा अभी 9th अपग्रेड हुआ है। इस सोर्ट का साले ने मेरे को पीछे से, ड्रैगन वैगन सब अपने घर पे हैं। ये ड्रैगन भाग गया था। ये हलवा, ये ड्रैगन तो भाग गया। मैं तो सोच रहा था ड्रैगन को मार दूंगा तो ये जगह थोड़ा खाली हो जाएगा। ये और एक मैजिकल जगह, इसमें दरवाजा खोलने के लिए ब्लॉक शट। मुझे बस ड्रैगन का कवर लेना है। अरे भाई बार बार मैं इतना कितना बार गिरा हूँ ऐसे, बहुत बार गिरा हूँ।
अरे यार इतना धुंधला है साला, आधा चीज तो दिखता ही नहीं है। एक ड्रैगन मिला था वो भी साला भाग गया। आई हैव नेवर सीन अ ड्रैगन रन अवे लाइक दैट। ये तो वही कैरियर मैनर है। तो मैं इस बॉस पे जा सकता हूँ ना अभी? 5 नंबर मार्क है। पांच नंबर मार्क किधर है भाई? ये कुछ स्पेशल होगा। कलर देख के अभी समझ में आ जाता है। फाउंड ग्रेस, नॉट वेरी फार फ्रॉम हियर। कब्रिस्तान में अच्छा लूट मिल जाता है कभी कभी। तो जब भी तुम कब्रिस्तान के बीच से जाओ, ऑलवेज सर्च। ये देखो इसके यहाँ पे कुछ है जो ये गार्ड कर रहा है। देगा नहीं, आसानी से देगा नहीं। देखा कितना कुछ मिल गया यहाँ पे। और ये क्या है? कुत्ता है कि वुल्फ है? क्या है ये? बड़ी साला। ओ यहाँ पे एक एवरगोल भी है। सो के लिए इतना मेहनत। कौन सा एवर गोल है? रॉयल ग्रेव। तो फिलहाल रॉयल ग्रेव एवर गोल नहीं करना है, अपन को नीचे जाना है। नीचे जो बॉस है उससे मिलना है। नीचे बॉस से मिलने के लिए 5 नंबर मार्क तो वहाँ किया हुआ है। अरे बाप रे, उधर जाने का रास्ता क्या है भाई? ओ वहाँ से जंप करके जाना पड़ेगा। दिखा रास्ता आप तुम लोगों को? दिखाता हूँ मैं रास्ता। उस दिन के लिए मैं सिर्फ ग्राइंड करूँगा अभी, क्योंकि मेरा जगह बढ़िया है। जगह ही नहीं है, बहुत खेल लिया हूँ और रिकॉर्ड
बात कर लिया हूँ, रिकॉर्डिंग ये देखो, वहाँ से उधर जंप करना है, और इधर से नीचे जाने के लिए यहाँ पे रास्ता है, इसको थोड़ा आराम से क्रॉस करो, एक एक करके स्टेप है भाई, आराम से। चलो एटलीस्ट यहाँ तो आया, इधर इतना बड़ा गड्ढा क्यों बना हुआ है भाई? अच्छा गड्ढा नहीं है, लेकिन मैं डिसअपॉइंटेड हूँ उस ड्रैगन से, साला इतना दिखा रहा था कि हाँ पेल लूँगा, जब मैं अपना औकात दिखाया तो ड्रैगन भाग गया। ड्रैगन मेरे को दिखाई नहीं, उसके बाद पता नहीं कहाँ चला गया मैं तो इधर ढूंढ रहा हूँ, क्या है ये, कैसल है, ये तो वही जगह है, ऐसा घूम घाम के मैं वहीं पे आ गया। हट, चलो उस साइड चलते हैं, इधर से भी जाने का रास्ता है क्या? हाँ सोचा था मैंने, यहाँ पे देख के रखा है झाट का जैसा, कोई जगह नहीं है जाने का, वही वन एंड ओनली जगह है जहाँ से तुम उस साइड जा सकते हो, या पानी में कुछ हो सकता है, टीबिया मैनर, मेरे दिमाग में वही आता सबसे पहले, टीबिया मैनर। लेकिन टीवी मैंने है नहीं, कहाँ था वो, सोच रहा था मर्चेंट लिया बैठा है, यू अगेन, हम लोग पहली बार मिल रहे हैं, लेकिन इसका ये खरीद चुका हूँ मैं, ये कैसे पॉसिबल है? यूज एपी टू चार्म पियर्स्ड एनिमी, तो भाई कुछ अजीब गरीब चीज बेचता है। मैं उल्टा आ रहा हूँ यार, मैं उल्टा आ रहा हूँ, इधर जाना है, बेलम चार्ज। अच्छा चलो कुछ तो काम का हुआ, देख कहाँ काम का हुआ, ये जगह पहले ही आ चुका हूँ, जाना है, इधर मैं देख चुका हूँ, सीधा जाना है, लेकिन मुझे लगता है वो फाइट ऊपर है, क्योंकि मैं इधर आ गया था एक बार, आने के बाद फिर से मुझे घूम के जाना पड़ा था, क्लीनिंग ऑफ द लेक्स।
ये तो वही जगह है जहाँ पे मैं आया था। नहीं ये कुछ अलग लग रहा है। ओह आई फाउंड अनदर गोल्डन सीड मोस्ट प्रॉबली। यस स्मिथिंग स्टोन 5। तो गया एकदम मेरे पीछे ही है जो भी है। एक सेकंड जा तो रहा हूँ ऊपर, तो इस साइड देख लेता हूँ एक बार। कुछ है कि नहीं है, क्योंकि हमेशा वो फ्लावर्स, रेयर फ्लावर्स ऐसी जगह पे मिलता है जहाँ पे कोई चेक नहीं करेगा। मतलब तुमको एक ग्रेस पॉइंट मिल गया तो ग्रेस पॉइंट के आगे ही बढ़ने का कोशिश करता है, पीछे आगे साइड में कुछ नहीं देखता है। तो ये सब साइड में कभी कभी रह जाता है कुछ इम्पोर्टेंट चीज। आई हैव नो आइडिया वेयर आई एम गोइंग बट आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट प्लेस मे बी। स्मिथिंग स्टोन 10, स्मिथिंग स्टोन 4 दे रहा है। स्मिथिंग स्टोन 4 बाहर के बंदों का क्वालिटी देख के लग रहा है कि अंदर का अभी साला पॉइजन लग गया। ओ इधर पूरा पॉइजन फेंका हुआ है। देख के चलना पड़ेगा भाई। ये देखो पॉइजन का, ये मतलब इसको घेर के रखा है। अरे फिर से पॉइजन लग गया। स्मिथिंग स्टोन 3 के लिए इतना मेहनत। आसानी से ये लोग मतलब डॉच कर लेता है इतना छोटा साइज। अच्छा उस साइड देख के आता हूँ। ए भाई साहब, ए स्मिथिंग स्टोन दे रहे हैं। ग्राइंड करना बाकी है। स्टेटस में देखो मेरा सिर्फ 111, मेरा सिर्फ लेवल 111 ही है। आई नीड टू डू लाइक एटलीस्ट 300 to 400 लेवल।
लोगों का यही है कि ये लोग पॉइजन ये सब डाल के रखते हैं। बहुत ग्राइंड किया इधर, मतलब उधर स्किन का कलर ही काला है। सोमवार स्मिथिंग स्टोन फोर देने का तरीका थोड़ा कैजुअल है। रूइन स्ट्रीम प्रिसिपिस सॉफ्ट कॉटन भाई, और ऊपर जाना है, रेस्ट कर लेते हैं। एक सेकंड नहीं होगा, नहीं होगा, क्यों पता है? देखो ये 1600, एक का 1600 3200, इससे भी नहीं होगा 3200, 3600, 7500, फिर 4800, 10000, 15000, 21000, 21000 हुआ, और इधर 9000, 30000, 30000 हो गया। देखो अभी मेरे पास है 41000, 30000 मिलाऊंगा तो 71000 होगा, फिर भी 6000 कम है। इसलिए अभी अपग्रेड नहीं करूँगा, देखता हूँ पहले बॉस को मार पाता हूँ कि नहीं। सब जगह देख के चलना पड़ता है साला। ये लोग बहुत खतरनाक किस्म के हैं, ये देखो, ये कुछ नहीं, हल्का से तुमको रोर वाला मारेगा, धक्का लगेगा, नीचे गिर जाओगे, कहानी खत्म। जब तक मैं एटलीस्ट 20-25 हज़ार और नहीं हो जाता, मैं अपग्रेड के बारे में नहीं सोचूंगा। साला एक बॉस को मारने आया था, कितना घुमा रहा है ये बॉस। गोल्डन रूम 6 लेके बैठी है गाना गाने वाली बैट।
पहली बार देख रहा हूँ मैं सिंगल बैट, नेवर सॉ सिंगल बैट बिफोर। ओह मोर ऑफ देम आर ऑफ देयर। Have to be careful, brother. Don't get killed here. More fucking bats waiting for me up there. इधर एक लिफ्ट है, मतलब इधर से ही जाना है। तो ये क्या है बेटू, जोनार्क भाई, मतलब तुम समझ रहे हो कहाँ कहाँ क्या क्या मिल सकता है। ये देखो लॉस्ट एशेस ऑफ वॉर, ऐसे जगह पे देखे रखा है, तुम ढूंढोगे नहीं तो तुमको मिलेगा भी नहीं। किधर एक सीढ़ी दिखा था मेरे को, मैं सीढ़ी से ऊपर गया नहीं था क्योंकि अभी मेरे को लग रहा है इधर जाना पड़ेगा क्योंकि। और देखो वहाँ पे एक दो लूट छूटा हुआ है, और लूट करना है ना अपने को। एक बार इस तरफ भी देख लो, अरे बेटा तुम्हारी माँ वहाँ पे क्या छुपा रही है, लगता है तुम सबको मार के ही लेना पड़ेगा मेरे को। स्मिथिंग स्टोन 3, सर्पिन गॉड्स कार्ड सोड, कोई बात नहीं भाई, ऊपर आके ना ले लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्या मिला हम लोगों को वही देखना। सर्पेंट गॉड्स कार्व्ड सोर्ड, डैमेज उतना नहीं है लेकिन मेरा 40,000 तो लेना पड़ेगा ना उधर से। मैं इतना गांडों की तरह कब से फाइट करने लगा यार। बीच में एक भी ग्रेस पॉइंट नहीं है, तुमको जाना तो इस तरफ से ही है।
शॉर्टन ने बैट्स को मस्त झुमाया है इस तरफ से, सुंदर से झुलाया है, झूला झूलने जैसा। मैं आ रहा हूँ, उसको मार के कुछ नहीं, कुछ फायदा नहीं है भाई सच में। मतलब 2500 भी नहीं देता वो, इसके लिए मैं अपना 40,000-45,000 का रिक्स थोड़ी लूंगा। 200 नहीं देता है रामी सही से। दोनों को मर गए, एटलीस्ट 500 मिला। बाप रे यहाँ के दिया है ग्रेस भाई साहब। बॉस फाइट है सामने, एक घंटा पार भी हो गया। पहले देखता हूँ कैसा बॉस है। स्केल सोड ड्रैगन हार्ट तो मिलेगा ही। मैं सोचा इतना मेहनत करके आया हूँ तो बॉस थोड़ा हार्ड होगा, लेकिन मागमा बीच को तो मैं मार चुका हूँ पहले। हाँ फिलहाल अकाइनू बचा होगा, अकाइनू को लूफी देख लेगा, क्योंकि लूफी को ही अकाइनू को मारना है। लूफी इज द वन हु इज गोइंग टू डिफीट, नॉट किल, he will defeat Akainu. And Luffy is the one to do it, not anyone else. हम लोग अभी तक बड़ी तो जा रहे थे भाई, ये और ऊपर ले जा रहे हैं। मैं नंगा पुंगा क्यों खेलता हूँ पता है, लोड कम हो, क्योंकि ये सोड ऐसे ही बहुत भारी है। डुअल हैंड मारता हूँ बोल के डैमेज ज़्यादा मिलता है और कुछ नहीं। डुअल हैंड डैमेज ज़्यादा, ये जो थ्योरी है, ये थ्योरी भी मैंने अल्टस प्लेटू, ये बहुत सीरियस जगह। ये लगता है म्यूज़िक थोड़ा ये अलग हो गया है यहाँ पर। Hello, thank you guys for watching. Stay tuned for more and don't forget to subscribe. I'll be back with more exciting videos. Until then, stay tuned and have a good day, guys. What the? मेरे को कुछ रून मिला ना तोड़ने के लिए, अब ये क्या जगह है? चलो ये ग्रेस कर लेता हूँ पहले। यहाँ पे ऊपर कोई दिख रहा है मेरे को?
हो सकता है एक से ज़्यादा हो। एक बार देख लेता पावर लेवल कितना है इसका। इलेवन इलेवन नॉट बैड बट नॉट दैट गुड। अबे यार मेरे को मतलब उतरना ही पड़ा इसको लेने के लिए। अबे कोई जायंट उठ रहा है, एंशियंट ड्रैगन भाई, इसको नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आई हैव ऑलरेडी किल्ड एनफ बॉस फॉर वन डे। फिर ये भी भाग गया तो थोड़ा इस तरफ भी देख लेता हूँ। देखो एंशियंट ड्रैगन मतलब ये नहीं है कि एंशियंट ड्रैगन को मारने के बाद मेरे को वो एंशियंट सॉन्गर एंशियंट वो मिल जाएगा ड्रैगन स्मिथिंग स्टोन, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा सोचना भी नहीं। यहाँ पे बहुत सारे होंगे, देखो यहाँ पे एक बॉस फाइट है उधर, ये एक रुइंस है, इसमें भी एक बॉस होगा, परफ्यूमर्स रुइन। एटलीस्ट वो 72,000 लेने तो मैं आऊंगा ही। मैं तो टेबल तोड़ रहा था, टेबल के नीचे साला लूट था बेंच इसके लिए। टेबल के नीचे वो लूट था। ये लोग कुछ ज्यादा ही पावरफुल लग रहे हैं भाई। फिर से एक ही चीज, ये मुझे नॉर्मली मिल गया ना भाई, इसको तो मैं पहल पहल के मारूंगा, मार मार के पहलूंगा। अच्छा क्या हो गया यार, वुमेन किलर साला बहन चोद, वुमेन किलर। मैं बोला ना इन लोगों को चौंका दी नहीं है, ये लोग बस खुदक रहा है, वुमेन किलर के दम पे खुदक रहा है। वुमेन किलर को कुछ शील्ड वील्ड लगा दिया, वैसे वुमेन किलर पावरफुल हो गया। ये लोग झाड़ बराबर औकात नहीं है।
ही है क्या बॉस यहाँ का? छोड़ो यार बाद में आएंगे। सो फाइनली भाई, अरे मैं अपने उस पर चलता हूँ, ग्रेस पे चलता हूँ। इधर भी कोई ग्रेस है क्या? हमने को ग्रेस ढूंढने में बहुत मज़ा आता है। अरे भाई साहब यहाँ पे तो देखो नीचे ही था ये। देखो आ गया हूँ तो, अच्छा स्टोन शॉट की चाहिए। अंदर कोई ये होगा ना तो मैं डायरेक्ट आ सकता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, मेरे को कोई ये नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट आऊँगा क्योंकि तो यहाँ पे घुसते ही मेरे को एक ड्रेस मिल जाएगा। अनसाइटली कैटाफॉर्म्स, सो यह फाइनली बाय गाइस। मैं थोड़ा सा अपग्रेड कर ही लेता हूँ ना, तो अपन अभी क्या कर रहे हैं मैं दिखा देता हूँ। 35 हो गया, डेक्सटेरिटी को 35 कर रहा हूँ, उसके बाद माइंड को 30 करूँगा, उसके बाद ये बाकी तीनों को 15 तक पहुँचाऊँगा। स्मॉल स्टेप्स। ओके चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर, हैव अ गुड डे।